કતારગામ ખાતે આવેલા સુરત મહાનગરપાલિકાના કોમ્યુનિટી હોલ ખાતે આયોજિત નેશનલ પાવર લિફ્ટિંગ સ્પર્ધાની મુલાકાત ભારતીય જનતા પાર્ટી પ્રદેશ અધ્યક્ષ આર પાટેલને લઈ યુવાઓનો હૌસલો વધાર્યો છે સુરત પોલીસ અને નેશનલ પાવલ લિફ્ટિંગ દ્વારા કતારગામ ખાતે આવેલા સુરત મહાનગર પાલિકાના કોમ્યુનિટી હોલ ખાતે આયોજિત નેશનલ પાવલ લિફ્ટિંગ સ્પર્ધાનું આયોજન કરાયું છે જેનું ઉદ્ઘાટન સુરત પોલીસ કમિશનરે કર્યું હતું

अब गुजरात के लोग लश्कर में भी जाते हैं वहाँ दुश्मनों के सामने लड़ते हुए शहीद भी होते हैं और फिर भी उनका उस शहीदों के मान में एक एक लाख से ज़्यादा लोग इकट्ठा हो जाते हैं अब गुजरात के लोगों को भी उसका महत्व समझने लगे हैं और खेल खुद में भी युवा जिस तरह से हिस्सा ले रहे हैं तो मुझे विश्वास है कि आने वाले दिनों में कई मेडल गुजरात के नाम पे होंगे और कई मेडल उस पर से सूरत के नाम पर भी होंगे ऐसा मुझे पूरा विश्वास है मैं तो पुलिस को इसके लिए ज़्यादा धन्यवाद देना चाहूँगा कि पुलिस से बचपन से हम देख रहे थे कि अगर कोई बच्चा रोता था तो माँ कहती थी कि मैं पुलिस को बुला लेती हूँ ऐसा करने करके उसको चुप रखने की कोशिश करते थे और इसीलिए बच्चों के मन में बचपन से ही पुलिस के प्रति एक नफरत की भावना एक तिरस्कार की भावना होती थी मगर आज जब वो बच्चे बड़े होकर देख रहे हैं कि माने गलती थी ये गलत सोच उसके मन में डाली थी आज ये पुलिस उनके लिए एक सहारा बन के उनके पथदर्शक बनकर उन्हें अलग अलग गेम के साथ जोड़कर उसे युवा वर्ग को गलत तरीके रास्ते पर नहीं जाने के लिए ગુજરાત નહીં સુરત પોલીસ દ્વારા યુવાઓ ને નશાથી દૂર રાખવા માટે વિવિધ ખેલકૂંદી સ્પર્ધા આયોજન કરી ખરેખર સારાની કામગીરી કરાઈ રહી છે